ये है दर्द? छोड़ दो, ढीला छोड़ दो। हाँ चलो ढीला छोड़ दो, लूज। हाँ गुड, लूज रखना है, ढीला छोड़ देना है। गहरी सांस लो, छोड़ो, गुड। ये हम लोग करते हैं कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट। वैसे लोग जो कमर के दर्द, गर्दन के दर्द या अन्य हड्डियों से संबंधित किसी भी तरह की परेशानियां जोड़ों से संबंधित हैं और वो अन्य जगह इलाज करा करके थक चुके हैं, परेशान हैं, तो वो लोग हमसे मिल सकते हैं। हम लोग नॉन सर्जिकल कई तरह की थेरेपीज़ और कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट के साथ जोड़ों की तकलीफ़ों का इलाज करते हैं और बीमारियों को से लोगों को आराम दिलाते हैं।